جتبن الحسن صلواتك عليه يا الله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا دليلا وعينا وتدشكرا أرزقها طوعا وتمتعه فيها طويلا يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي وكروب المؤمنين بحق أخيك الحسين يا أبا الفضل العباس عليه السلام صلوات ذکر کی قبولیت واسطے اونچی صلوات پر اپنی اپنی دعاواں دی منظوری واسطے صلوات مل کے پڑھو چا امام زمانہ دی ظہور و سلامتی واسطے بھی ایک صلوات پڑھو چا رحمان رحیم اللہ صفی عزا منظور و قبول فرما میرا کریم اللہ ابتدائی مجلس ہے تمام حاضرین جو جو دعاواں لے کے آئیں عظیم دربار جو کوئی خالی دمن نہ جائے دعاواں قبول فرما آمین اگر سارے آخو چاہتا مہربانی ہو سی مریضاں نو شفا عطا ہوئے بے رزقاں دے رزق وچ برکت اور وسعت ہوئے اور بے اولاداں نو مالک اولاد نرینا عطا فرما جڑے آمین نہیں پیا دے آمین آکھن جوگی توفیق اور ہمت عطا فرما انہاں دعاواں تے اگر نویا کی ہونا چھڑے امام زمان دا جلدی ظہور فرما صلوات مالکاں دی عزت واسطے اچھی ہو جی رکھتا ہے جو بھی بغض محمد کی آل سے جو بھی کوئی بھی دیکھو تولا بھی تے تبرہ بھی یہ دو میں سارے عقائد دا مین حصہ اور فروض اہم رکن ہیں اگر تولا ضروری ہے تو جی میں محترم اک ہے تبرہ بھی کلمے دے اندر ہی اللہ نے اشارہ کر چھوڑا ہے کلمے دی تدا الا تو نہیں موچی والے جناب دے کپڑا یقیناً سماعت دا ایک معیار ہے یہ پوری نگری بڑی عزاداراں دی نگری ہے بڑے بڑے مدہ خانہ دا اج دی لسٹ اس نام ہے انہاں وچ میں حکیر دا نام بھی موجود ہے بھائی باکر ڈھکو صاحب دے حکم دی تعمیل ہو گئی برادران دے حکم دی بانیان دے حکم دی تعمیل جناب دیاں زیارتاں ہو گئیاں تے چپ کر کے بس ہو تاں بھی ڈپٹی تے میں ڈیمنی ہے اگر تھوڑا جہا سر ہلے سو زبان ہلے سو تو مینوں پتہ لگ سی کہ میرا واسطہ علی نو منن والا نال ہے اتنا بڑا ٹائٹل یار یہ سارا شناختی کارڈ ہے یہ سامنے ورنہ تو پچھو تو سارے کٹھے ہیں یا تو فرق ہے باقی فرقہ اور سارے ویچ اگلی سطر اس وقت جڑے پیچھے خاص کر بیٹھے ہو اگر تھوڑا جہا سماعت اچھی کرو رکھتا ہے جو بھی بغض اینی من کوئی بھی رکھتا ہے جوانی مانے جو بھی بغض محمد کی آل سے جنت کو وہ نکال دے خواب و خیال سے سبحان اللہ عزت ہم نے اس پھوڑی دی امیت ذہن چ رکھ کے یقیناً تشریف فرما ہوں دے ہو کوئی نویں آزادار تو ہو نہیں جو میں تھوڑا لیکچر دے ماں جیڑی پھوڑی تے 14 آباں جیڑی پھوڑی دا وارث آپ اللہ ہوئے ادھے کوئی یقیناً ادھے کوئی ذمہ داریاں بھی ہیں ایز ایک سینئر ایک پرانا نوکر چلو نا بچوں واسطے بندہ ایک آدھ جملہ چھوڑ دے اس ممبر دے بھی تقاضے اس پھوڑی دے بھی تقاضے
उन तकाजा नु निभाया करो। जिंदगी दराज हमने जो जो वक्त की तकसीम है आजाद अपनी नौकरी मुहब्बता नाल पूरी अकीदत नाल वो पेश करनी है, लेकिन ड्यूटी थारी भी है। जिमें साउंड वाला अगर अपनी ड्यूटी न करे, बार बार मिसाल दे रहा कि साउंड बंद हो, बार बार तुसा अक्सर यार के पे कर दें इंज न कर उन कर, यानी वो अपनी ड्यूटी खूबसूरत साउंड भी बड़ा कमाल है, वो अपनी ड्यूटी दे रहे हैं, कैमरे वाले अपनी दे रहे हैं, इस जना टेंट लाइन दरिया बिछाइया वो अपनी दे रहे हैं, इस तरह बोलने वाले अपनी ड्यूटी दे रहे हैं, तो जेडे दो त्राए चुप बैठे तो चलो थोड़ी मर्जी है। अगली सत्र से थोड़ा अगर होर समात उची करो चा तो सरेकी दे दो मिसरे पढ़ना चा, अली कुजेड़ा कजा करे सी। अच्छा आक्सो सैयद ये लफ्ज कजा अक्सर ये नमाज नाल तो सुने, अजी अली नाल लफ्ज कजा देखे किवें ये आंदा पे है। ताई हफ्जाबाद सुखे की अजीम धरती दे लोग अगली सतर च एक मैसेज आई, अली कुजेड़ा कजा करे सी, नमाज पढ़ के वो क्या करे सी। तेरी खैर बजुर्गों के तो फिर कमाल दुआइया जुमले आते हैं, मालिक सब दी खैर फरमाए। हुसैनियत दा मेंबर है ते महीना चन हुण सफर दा मुक चुका है, रबीउल अव्वल की कैफियत दा तुहानू पता है कि उहदी खास कैफियत है, लेकिन एक पहला कलाम अगर अमर करो तो मैं नबी दे सोने नवासे, नबी दे मोंडियां दे हसवार, जितने शुक्र अदा कर वो थोड़े न, अल्लाह ने सानू अली जैसा पीर अदा किया। जिंदगी हुई इतनी सोहनी माशाल्लाह की थी वे, जाकिर नू हत्थी पो के माशाल्लाह नहीं अखवामनी या वाह वाह नहीं करावनी, ये तुसा खुद करनी है। जिते महसूस करो कि लफ्ज इस काबिल आ गया है तो बद कंजूसी नहीं करनी। अली सानू मिला कितों है, कै मौलवी तू नहीं मिला, कै जाकिर तू नहीं मिला, भावें इन कर ते भावें वाहवा कर, अलम दी कसम है अली सानू नबी तो मिले। तो यार वह जड़ी चीज मिली नबी तो होवे वाह वाह, आ दिन इन दस छा ना अल्लाह भी नबी तो मिले। आओ सुन एक सलवात, मेरी बड़ी खुशकिस्मती जाकरी दुनिया का एक बहुत बहुत बड़ा नाम और बड़ी पैदार जाकरी दियाँ बड़िया किस्म हूँ तो पैदा हो चुकी हैं अलहम्दुलिल्लाह। अलग बात है ना, बात जाकरी दी हो रही है और कुदरती भाई जा दाते सारा जाकरी का सफर ही कट्ठा जी। बिस्मिल्लाह बाद इतना बड़े बड़े शाबाज आए मालिक उन्होंने परवाजा कैम रखे, भाई शौकत रजा जनाब एजाज जनवी ते हकीर फकीर सैयद अली रजा जी, बिस्मिल्लाह। ये तकरीबन सारा कट्ठा सफर ते अलहमदुल्ला आज तक वो एक अदब दा प्यार दा वो रिश्ता भी कायम है, ते मालिकां दे करम ही जा रही हैं। जाकरी चलाकी दा नाम नहीं करम दा नाम है। तो कलाम भाईजान मैं पहले भी इन लोगों वास्ते मैं वो चुन ले आई,
ਤੁਹਾਡੇ ਆਵਣ ਨਾਲ ਮਜ਼ੀਦ ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਮਤ ਮਿਲ ਗਈ। ਸਲਵਾਤ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮਜਮਾ ਕਾਫੀ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਬਾਬਾ, ਇਬਤਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਿੰਡਾਲ ਤਕਰੀਬਨ ਪੁਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ। ਸਲਵਾਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਜ਼ਬੇ ਵਾਲੀ ਪੜੋ ਜੀ। ਹਈਆ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸੈਦ ਮਲਕਾ ਨੇ ਫਲਾਂ ਉਹ ਕਲਾਮ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਕਦੀ ਕਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਲਿਖੇ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਹਸਬੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਉਹ ਕਲਾਮ ਲਿਖੇ ਹਨ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਲਾਮ ਜਨਾਬ ਕਾਮਰਾਨ ਹੈਦਰ ਕੱਲੋ ਲਈਏ ਵਾਲੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਅਲ ਬੈਤ ਵੀ ਔਰ ਜ਼ਾਕਿਰੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਖਾਨਦਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਅਰਬੀ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੋਚੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮਜਮਾ ਅਤੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮਜਮਾ ਅਤੇ ਮਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਹਦਰ ਕਰਾਰ ਦਾ ਮਜਮਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੇ ਤਰਲਾ ਮਿੰਨਤਾਂ ਨਾਲ ਜੈ ਵਾਹਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਾਜ਼ਰਤ ਹੈ ਸਭ ਮਸਕੀਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹਨਾਂ ਮੈਰਿਟ 'ਤੇ ਬੋਲਣਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ 'ਤੇ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਬਈ ਹੁਣ ਮੋਚੀ ਵਾਲਾ ਕਿਤਨਾ ਬੇਦਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਕਲਾਮ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਇਹ ਜੋ ਪਾਂਚ ਵਕਤ ਮੌਜ਼ਨ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਤੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਜੀਤ ਗਏ ਯੇ ਬਿਆਨ ਦੇਤੇ ਕਸੀਦਾ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦਾ। ਔਰ ਇਹ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮਜਮੇ 'ਚ ਕੋਈ ਮਿਸਰਾ ਪੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਉਹ ਰਿਲੇਟਡ ਹੋਵੇ। ਬਾਜ਼ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕਿੱਥੇ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਪਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਕਰੋ। ਇਹਨਾਂ ਰਿਲੇਟਡ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਜ਼ਾਨ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਫਤਿਹ, ਤਾਂ ਚਲੋ ਦੋ ਮਿਸਰੇ ਜਵਾਬਨ ਮੈਂ ਚਪੜਦਾ, ਹੁਸੈਨ ਜੀਤ ਗਏ ਜਿਹਨਾਂ ਵਾਹਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਪਿਆ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਜੀਤ ਗਏ। ਯੇ ਦਲੀਲ ਹੈ ਵਰਨਾ ਜਲੂਸ ਹਾਰਨੇ ਵਾਲੋ ਕਾ ਕਬ ਨਿਕਲਤਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਰੱਬ ਕਾ ਪਤਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਐਡਰੈਸ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੰਜ਼ਿਲ ਲੱਭਣ 'ਚ ਆਸਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਾਨੀਏ 'ਚ ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਨਾਤਾਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ, ਇਹ ਸਮਝੋ ਇਹ ਨਾਤ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਕਸੀਦਾ ਵੀ ਹੈ। ਜ਼ਰਾ ਸਾਨੀਏ 'ਚ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਔਰ ਮਾਰੂਫ ਤਰੀਨ ਹਦੀਸ, ਸ਼ੀਆਂ ਸੁਨੀਆਂ ਦੀ ਬੜੀ ਸੁਣੀ ਹੋਈ ਹਦੀਸ, ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜੂਆਂ। ਸਾਊਂਡ ਵਾਲੇ ਜੀਵਨ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਉਹਨੇ ਬਾਬਾ ਕਾਬਿਲ ਤਾਰੀਫ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮਜਮਾ ਅੱਛਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤਾਰੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਯਾਰ ਫਲਾਣਾ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬੜਾ ਸਮਾਧਾ ਮਿਆਰ ਬੜਾ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਤਾਰੀਫ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਯਾਰ ਇਤਨੀ ਵਜ਼ਨੀ ਸਤਰ ਅਸਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਇੰਨਾ ਲਿਫਟੀ ਨਾ ਕਰਾਈ, ਤਾਂ ਜੋ ਕਿਸੇ 'ਚ ਕੁਆਲਿਟੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਆਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਸਾਦਾ ਆਤਮਨੀਨ ਪਤਾ ਹੁਸੈਨ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੜੀ ਮੁਹੱਕਿਕਾਨਾ ਜੀ ਉਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਬਰ ਰਬਤ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਰਾਏ ਸਾਜਿਦ ਜਨਾਬ ਹੋਰ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਇਬਤਦਾ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੁਛ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਹੀ ਕਮਾਲ ਹੁੰਦਾ
ਉਹ ਪੂਰੀ ਘੰਟਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਮਿਸਰਾਂ 'ਚ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਛੋੜਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਮੋਚੀ ਵਾਲਾ ਉਹ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਪਤਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲਾ ਹੁਸੈਨ ਮੰਜ਼ਲ ਹਰ ਕਹਿੰਦੀ ਰਮ ਮਿਲ ਪਵੇ ਰਮ ਮਿਲ ਪਵੇ ਅੱਲਾ ਮਿਲ ਪਵੇ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਮਿਲਦਾ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਰਾ ਸਤਰ ਸੁਣੇ ਤਾਂ बड़ी मेहरबानी अक्सो शिया तो बाजुकात गलों के वला के फेर फिरा के हर गल इन चौदह आले पासे ले वेंदे हो। जब शुरू तो ही तुकी तई आखे अल्लाह मिलना है अल्लाह नू मिलना है अल्लाह नू मिलना है ते वत गल शिया की है ना कि चल जाने पे हुसैन चल। बाबा अगर गल मुदल होवे ये गल क्यों की है कि अगर हुसैन आले पासे आवाज़ा होर नू बड़िया मुतवजो कर रही हैं कोई याद है राय की जागीर कोई याद है बसरे की जागीर कोई याद है अशरफिया की चमक जिथे इतनिया आवाज़ा मुतवजो कर रही होवन उत्थे एक आवाज़ जमीर की आवाज़ आती है। पता नहीं कितने हथ बथेरा सन कितने खुल सन मैं सैयद नतीजा पिया पढ़ता हूँ कोई पता तो लगे के शौर वाले लोग पढ़ रहे अलहमद जिंदगी हमने पढ़ने वाले इतमान होना चाहिए कि मैं जो पढ़ रहा मैं वो मालिका दे कचहरी हाजिर नाजिर समझ के मैं अदब दे मोती दी छबर कर रहा। बाकी जनाब दा अपने समाते जितनी दात मिल चुकी थोड़ा जहा शेर उस तो वड्डा होवे इजाफा कर छोड़े वरना भाई जाज दी वाह भाई मैनु हिम्मत दे रही है और मेरे मोहतरम दी दुआ भी। पता हुसैन सले अला हुसैन मंजिल है तेरी किबरिया तो रास्ता हुसैन जिन्हें वाहवा नहीं की इो तो सिराते मुस्तकीम है। शुक्रन लिल्ला बड़े बड़े सामीन इस मिसरे ते उन्हें दुआ की थी मुल्क कि बंदा किसी नाल दुश्मनी कर कर करके ते अचानक तकदीर वला का चाड़े उसके नाल कोई काम निकल आवे कह नाल जै नाल अंदरों दुश्मनी होए। बड़ा कैफियाती शेर है बैजाज दुश्मनी बंदा किसी नाल करे तो वत कम पै वे ये भी पता हो भाई ये बगैर ये किसी को होना कोई नहीं तो वत बंदा वन ही खलोवे वो अपनी करीम तबीयत की वजह तो कुछ ही ना आखे यार थोड़ी मेहरबानी। कुछ खरीदार लोग अलहमदुल्ला हर मजमे मौजूद होंगे मैं आखे वो करीमी की वजह तो वो कुछ ही ना आखे उदा कोई लगता हिक्का लफ्ज चा आखे ना तो वह तो इवें समझो आईना सामने आवेंदे उदा कोई लगता आखे चा कि सारी जिंदगी ये बोझ कर हसत कर दुश्मनी करके ते हुण केड़े मुँह ना लाए ये मुहावरे आते हर जुबान के मुहावरे हालांकि मुँह तो एक ही आता है ना मुँह कोई कई तो नहीं ना जो बंदा आखे हुण केड़े मुँह ना लाए लेकिन
लिसानियात दे अपने उसूल न मुहावरे इसे नू मैं शेर पढ़ रहा ते किसे नू चुप दा माण होवे तो चलो वो चुप अजमा लवे मैं मालकां दा मोहर वाला शेर मैं उस पेश करदा माशर सेम सेम मेरा बच्चा या कंडीशन बनी एक दुश्मन वन तक खलोता है लेकिन फरिश्ता दे हाथे चढ़ गया फरिश्ते गरबान पकड़ के पया दिल रास्ता हुसैन खुदा रा किस्म से खुल ले जाएगा आगे खड़ा हुसैन या अली शुक्र चलो जी तमिल कर रहे हैं थोड़ी जिंदगी होवे जाकिर दा खतीब दा आलिम दा दिल ही आउंदे कि जिहड़ी बात मैं करा वो मजमे दे दिलां तक पहुंचे बनावट तो सुन वाली हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह जिन्हां लोगों नाल असां पढ़े तो जमाने ही कोई ना जिंदगी दा राज होवी भाई तमिल करो चा दुश्मन तेलान एक मैसेज नुमा शेर है इतनी अदीब शख्सियत की मौजूदगी की वजह तो मेरा दिल नहीं छोड़ रहे ये पढ़ी एक सलावत पढ़ से कर्बला में सजदा शब्बीर अर्श पर गया खुद ला ने भी ये कह दिया असल इलाह वाह वाह पूरा कलमा चलो पहले मैं वाह वाह से करता तशरीफ भाई एक दफा देख लो थोड़ा कम होता मुश्किल है कि थोड़ा सारे देख लो चेक कर लो जब तक तू सलावत पढ़ो से ਕਰਬਲਾ ਨੇ ਸਜਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਨਾਸ ਕਰਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਸੂਰਜ ਰੱਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਮਹੀਨਾ ਦੱਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਸੂਰਜ ਰੱਤਾ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਪੀਰ ਅਲੀ ਦਾ ਹਲਾਲੀ ਹਰਾਮੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਸੂਰਜ ਰੱਤਾ ਲਾਏ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜੇ ਮੈਚ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬੰਦਾ पहुंच जाते ना इतनी सीनियरिटी बेस्ते फिर मुश्किल बातें भी और अजीब जावियत तो बातें फिर कलम चू निकल दिया ना तो चलो इस शेर ते मैं समझदा भाई जान सीधी बात है अगर इतने बड़े मजमे च पाकिस्तान है चूंकि 33% वाला पास होंगे ना तो 100% मजमा नवी बोले चूंकि कुछ शेर होंगे ऐसे 33% या 40% कर लो इस शेर ते पूरा कलमा बिच भाई ने लिख छोड़ा है ते इना भी वेख लिया ते तुसा तजस्सो से चो कि देखा उन्ना लिखा के इना डिठा के ते सारे तक पहुंचावन के लगे तवा शबीर बिस्मिल्लाह करा
चूंकि हर नेकी इत्थों जांदी है उदे ते कुदरत उदे उत्थे लांदी है मोहरां। लो जी वत पुछो कि मामला तो चूंकि बंदे तुखन के मबूद तक लेन देन तो है ही है, कोई एदे विच ऐसी बात नहीं। अल्लाह दे नेकियां कर ते तैनू जन्नत मिल सी, यानी लेन देन अगर पॉजिटिव होवे तां वो फिर अच्छा है। अब तू मबूद तक लफ्ज लेन देन वो नेगेटिव मानिया च नहीं, लेन देन वो हो पिया। हुण पता नहीं कितनी वाहवा मैं तो अजे तक दिल च करें खलोता, शेर मुकम्मल हो सी, दाद कुछ सानू च रिवाए बाकी ज्यादा उड़े च रिवाए। सलवात ऊंची आवाज में पढ़ो। जड़ा टाइम तुस आके उसे छे कसीदा था और बन दे जी। बिस्मिल्लाह पढ़ो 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 ठीक। कुछ कलाम दा आपस में मरबूत होंदे ता सरकार हुसैन दे बाद अगर अमर करो तो मैं अलमा वाले गाजी दा कसीदा पढ़ा जी। और भाई जान एक कसीदा मैं कोशिश की थी है उलमा तो मैं सुनना मी खुतबा सरकारे वफा ओ जना इमाम हुसैन काबा नू अलविदा कीता तो यकीनन गवाही दे सो कि इस ते उलमा ने तकरीरां बहुत कीतियां लेकिन इस ते कसीदे वो कम लिखे गए। चूँकि जगह बड़ी अजीब है, लोगां छुड़वाया या किसी मसले दे तात इमाम हुसैन ने बैतुल्ला छोड़ के करबला दुरुख कीता तो अलमा वाले एक लफ्ज आखे इस लफ्ज का लुत्फ लो तो वत कसीदे का लुत्फ आप आसी। गाजी खड़े आते यबन रसूल अल्लाह या करीम करबला अगर अमर करो तो करबला तो कदम बाद चाहो पहले मैनू अमर करो तो इन्हों हाजिया मैं थोड़ा कसीदा ना चा सुना। तो भाई जान गाजी जाकिर गाजी मौजू हुसैन ते मैं लिखे गाजी दा आज मिंबर केड़ा है हो हूँ कुछ बंदे जो नवियां हवावां दे आदि हो चुके हो तो असा ते कलाम ये पढ़ने असा तो अपना रुख चेंज नहीं करना। काबा में नहीं काबा पे खड़े होकर कितनी वाहवा कर सो का अपना कसीदा नहीं शबीर दे कसीदे पूछो की ने मानवीयत होवे यार कोई विच बात दे विच बात होवे यार। अल्हम्दुलिल्लाह तनकीद करन वाला बंदा विचों कोई ना कोई पहलू कढ ही लैंदा है। मसलन बानी टिल चलावे ना कि मैं मौका ना देवा, पूरी कोशिश करे कि मैं हर हवाले नाल साउंड अच्छा होवे, इंतजाम अच्छे होवन, दरिया लोगों का
मेहमान का वेलकम किसी को शिकायत का मौका ही ना देना लेकिन शरीक इतने डाढ़े होंगे कख ही ना लभे ना तो बन के आखसन यार लून बड़ा तेज है यानी बावरत वाले आते हैं कि मिसाल नाल जरा गल क्लियर हो जाती है अपने बच्चों वास्ते मिसाल तां दिती है जो शेर मेरा सिर तू ना गुजरे एक बंदा बेचा ते गाजी ये खुतबा जमीन ते खलो के ही ते पढ़ा बन सकता है। चलो भाई दो मिनट मेरे हुण मेरे बाद ये सेटिंग कराए एक सलावत पढ़ो जी दो मिनट बस मैं अपने हिस्से की नौकरी मुकान लगा चूंकि हर चीज़ की एक तरतीब होती है तो दो जाकरां के दरमियान ये सेटिंग कर ली करो या बिल्कुल इब्तदाज कर ली करो। बाबा नियाज़े हुसैन मेरा खुद बात शेर लिख के थे बड़ा अपने आप में बंदा दाद रेंदे लो जनाब इतने बड़े अदीब की मौजूदगी कसीदे की जमीन सही मंजूर आदि काफिया रदीफ उम्मा जी मैंने याद कराया से करो सुनानी है जो दीन कबानी है बंदा दे के खुतबा जमीन ते खलो के चपड़िया छाती क्यों गाजी जवाब केड़ा दिता है जे मैनू अन अरबी दे खुतबे दे अरबी अल्फाज दा तर्जमा होवे तो वत नारे थोड़ा मजीद बुलंदी पैदा करें चुके अली होंदा हुआ जेड़ा बुलंद होवे ते अली वास्ते समात ही तो बुलंद चाहिए है ना ते अली दे अली पुत्र दा खुतबे दा हसीन तरीन मोड़ है अली दियां दियां नूं बड़ा ही मारिया सदात मोमिनीन जितने फजाइल हो जामन लेकिन ये जड़ा मजलूम दा गम दा ये एक मोती है जदी कीमत पावन वाली आप हुसैन दी अम्मा पा के उन ताईं इलाके च डिप्टियां दित्तियां लेकिन इस अस्ताने ते शायद पहली हाजरी या शायद बहुत अरसे पहले कोई दित्ती होवे तां एक मरसिया जिहदा तालुक इन्हां ही दिनां नाल हाई और इन्हां दिनां नाल भी है जिहड़े गुजर गए सफ़र का महीना उस नाल भी आई जड़े चल रहे उस नाल भी है तो चूंकि वह बड़ा मोहर आला मेरी पहचान बनया वह मरसिया भाई जान मैं इन आजादारा चूंकि कोई नवी कर बुलाओ शाम तो है नहीं दर तो उ बात पहुँचावन का रंग हर कहता अपने अपने ऊंदा मरसिया है जैसी उम्र थोड़ी आई शहादत नहीं उनके दुखा चो एक दुख जिंदगी कम दुख पूछो अगर शहादत नहीं तो वत केड़े मौके का ये वहन है मैं करीब तो मैं अर्ज करदा जनाब नू अंदाजा हो जा सी चुके अलहमदुल्ला बड़े रमजान वाले लोग हो जिक्र दी रमज जिहड़ा बंदा जाने तो वत मैं सुनियां नू भी जरा रमज जाने रोमन का तल्लुक फिरके नाल है ही नहीं दर्द नाल है किसी नाल तल्लुक होवे तो मैं डिठा जनाजा शिया दे
ते कुरलां दा सुनी खलोता है। बंदा पूछे क्यों, तो जवाब मिलता है मेरा बहू लगता आई मेरा फिरावा की तरह आई। भाई जहाज अगर अपने बारी दुनियादारी च तेनू रिश्तेदारियां तेनू मालेदारियां एक दूजे के दुखे च मजबूर कर दियां, अगर माशरे च रसूल चा पुछया ओ लोगो जनू मैं मोर ते चा के खिंदा रहा, उधर रोमन कोई सिर्फ शियां तो बनता है। मोहतरम किबला बस इत्थों रब्त मिला रहे हैं। शबीर दे पुत्रां दे दुखी बहु औखे न, लेकिन धी दा दुख वत धियां दे दुख तो तुहानू पता है वो तो बर्दाश्त ही बहर आउंदे न। मैं इत्थों करीब तू रब्त मिला रहे हैं कि कैदां छुट गईयां, जंजीर लह गए। अजे तुहानू पता है कि रिहाई दी खबर बंदा अपने लगदे नूं कोशिश करदा है कि पहले देवां, खुशी गमी दी कोई भी खबर होवे बंदा करीबियां नूं देंदा है। मैं आखे जंजीर जो लथे तो बारां बच गईयां बीबियां रला के, सुनी रोवो वाती काफी है, मातम साहब कर ले सूं बारां बच गईयां बीबियां रला के, भेण दी कबर ते आके ते एक वीर तड़प तड़प के प्यार दे, मासूमा इजाजत देवे तो मैं टुर जावा। भाई जान हूँ कोई मैं तरले किते फलाना वास्ते ही हाय कर, अजादार खुद हाय कीती है कितना अच्छा लगे, दर्द का अंदाज भी यही है कि बाहरों कोई मिन्ता ना करे, जनाजा पे हो भी तो कोई मिन्ता कर दे तेरिया, तो जिथे 72 जनाजे पे हो थोड़ी दे अंदाज वो आरामन दे जड़े कदीम तो आ रहे हैं। इत विच होर चीज़ां इजाफी शामिल न कर, जितनी सोहनी हाय कीती आई कबर वाली भी कबर तड़पी है। अल्लाह महान बाबा ठत्ती वाले बादशाह बाबा खादिम शाह जी। भाई जाज इत्थे एक लफ्ज़ आदियन सनेहा पैगाम मरसीए तो पहले ओ भाई एक उन्हां दा पढ़ा होया चुके एक सोहनी कैफियत बन गई है, मुकान दा अंदाज बन गया है, ते सैयदां मसाहब कदी जाकरी मनावण दे रंग च पढ़े ही नहीं, मसाहब एक दर्द दिल नाल पढ़न, जड़ा सेख सैयद दे थूठी वे ओ लोगां तक क्यों ना पहुँचे। सादात मोमिनीन इमाम जो भेण नूं कबरे च रोंदा रिठा है, इमाम सोचे कोई ए जी गल करा ए आप आखे के टुर वञ, इमाम अदन तू कबरे च रो नहीं असा एक दफा वत वल आसू, लेकिन टुरे ता मैंने तेरे बाबे दा चेलम जो करना है। हुण किबला धी ए जुमला सुनन वास्ते तां सिकदी वधी है, आदि अल्लाह दे हवाले जिंदगी होने, जेड़ा भी सहबे दर्द चेहरे तो महसूस करा रहे है कि मैं मालकां दे दुख दे विच शामिल हाँ, मैं सैयद उसनू कितनी दुआ देवां, भेण आदि टुर वन मेरी निभ वैसी, मैं प्यू दे कातिल दे शहर च मैं निभा ले सा तू टुर वन। इमाम सोचे वत मैं पूछा कि तेरे ही करबला बड़े लगते रहते कोई पैगाम, मातम करने वाला मेरा बच्चा तड़प के आदि पैगाम तवस्तियां दे होने। बाबा ठत्ती वाले पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह कमाल हो गई तवक्को भी सोना गिरिया हो गया, सुल्तान पढ़ते हैं इमाम ना चामने शुरू किए अकबर आदि सलाम, बाबा सलाम, कासिम सलाम, जवान औखे रोंदे हो लेकिन लफ्ज़ यही भाई जान ना चैने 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 इमाम अदल चाचा गाजी है केरी जिगर चो है की थी यही हर नाते सलामा खणाली माशकी नाल
कोई वखरी अकीदत ते प्यार अस ओ पिटण आले अज ये लफ्ज वत चावे ना इमामा दे चाचा गाजी हुन तड़पी ते रो के पया दिए वाणिया आके अचो रे गरम दे हायो चम चम के वो मेरी गुजर गई जिंदगी नहीं कर सकता मातम बिस्मिल्लाह अचो रेत गरम दे यार वाणी चम चम के भाई जान शाला किससे गम में छे न रोमा सनिया तो मैं होर पढ़ना है मासूमा अगला सनिया आज ये चाचे नु आखे तेरी मदद मुझे बे हाय मैं बढ़िया चा माफ करे ना मैं मशक पवेंदी भजन एक सतर मरसी दी पढ़ा सा ओ तेरी मौत हो चुकिया बात अल्लाह मान ओ नाले माप मेरी पाक मखदूम इतरे करम है क्या माहौल बन गए ओए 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 मुकानी दी निगाह किथे रुक वेंदी है अगलियां सत्रां त्याला के आम लोग ज्यादा रोमिन लेकिन ओदी निगाह उथा ही खलोती है के सीने ते सम्मण आली आदी पई रेत गरम ते सम सम के मैनू कदर है मैनू थारे जज्बात दी कदर है लेकिन जेड़ी गल हुण कीती आदि एक चेलम करके वत किथा वैसो इमाम दे मुंह च निकल है वतन ते अपने वतन ते थोड़ी हाय कीती है जंदी कबर वतन तो दूर आई उस गल केड़ी कीती है रो रो के पया दे तू टूर बंदा अमीर है जंदा कलेजा हुन नहीं पिया हल्दा ओ बंदा अमीर है हुन भाई गरीब बन के सारा मरसिया नहीं विचु चुन के एक सतर रो के पिया दिया तू ता टूर जियो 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 बस इतना ही सलाम खराज मिल गई मेरी मजलिस तकमील तक पहुंच गई जिंदगी उमले आदि जंजीर कितनी मुद्दत बाद लथनी हाँ इतने हाय पढ़ती आई जिन्हें कीती है तो पढ़ती आई सादात मुमिनीन सवाल दर राज समझ ते मैं सलाम करा आदि जेवर कितनी मुद्दत बाद लथे इमाम आदन एक साल बाद तू सहाय की थी भेण जवाब केड़ा दिता है तेरे तेरे तो लह गए मैं तो हूं आयो कबर च कह दी भी सैन कबूल